इन्फो इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में ये DTS है। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, इसके साउंड सेक्शन के अंदर प्रॉब्लम है। तो मैंने 2-3 महीनों के पहले ये डायरेक्ट करके दे दी थी। इसकी साउंड सेक्शन के अंदर खटखट की आवाज़ आ रही है। इसको सॉल्व आउट करने के लिए इसकी ऐसी निकाल के दूसरी ऐसी लगाना है, ताकि ये खटखट की जो मान लो 1 घंटा चला, कभी आधा घंटा चला, उसके बाद में आती है, कंटिन्यू स्टार्ट करते ही नहीं आती है। तो इस समस्या का सॉल्व आउट करने के लिए आज ये ऐसी निकाल के दूसरी लगाएंगे। तो मेरे पास में एक दूसरा कार्ड है, इसकी निकालेंगे। एक बार इसकी निकाल देता हूँ, फिर इसकी जगह लगा देता हूँ दूसरी। फिर इसको चेक करेंगे क्या कंडीशन है क्या नहीं है। ये बाहर निकल गई है, इसको साइड कर लेता हूँ। ये इसको साइड कर लेता हूँ। आप इससे थिनर से ये आपके पास में जो भी स्याप करने का हो, पेट्रोल हो, उससे आप एकदम कंप्लीट ही स्याप कर ले, पिंट पूरी कोई। और निकालते वक्त हमेशा ध्यान रखें कोई पिंटे टूटे नहीं, इस बात का पूरा पूरा ध्यान रखें, नहीं तो फिर प्रॉब्लम होगी आपको। ऐसी मैंने पोस्ट कार्ड की निकाली है। उस ऐसी को मैं यहाँ लगा देता हूँ। यहाँ पे देखो एक निशान लगा हुआ, उस निशान के हिसाब से आपको इसके ऊपर एक डॉट लगा हुआ, डॉट को ऐसे रख देना है, उल्टी नहीं लगाए, इस बात का ध्यान रखें आप। मैं इसको सही से सेटिंग कर लेता हूँ एक बार। आपको ऐसी का निशान देख के लगानी है, साथ में सभी पिंटे कंप्लीट उसके साथ में मैच करानी है, इस बात का पूरा ध्यान रखें आप। ऐसी उल्टी नहीं लगे, इसका भी पूरा ध्यान रखें। चेक को लगा दिया मैंने, एक बार इसको फिट देके कर देता हूँ। हल्की सी हीट देने के बाद में जैसे उसका सोल्डिंग हो जाए, उसके बाद में आपको हटा देनी है। अगर कोई पीछे को लूज रह जाए तो आप आयरन से सही कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे कंप्लीट ही लग जाती है ऐसी, लेकिन कई ऐसा होता है कि भाई कहीं लूज रह गई हो, आपको डाउट हो, तो आयरन से ठीक कर सकते हो। कोई ऐसा लूज दिखे आपको तो उसको सोल्डिंग कर लेना है आपको। चलिए, हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। एक बार इसको चालू करके देख लेता हूँ, आवाज़ आ रही कि नहीं आ रही है, आपको सुनाई देगी। चालू हो गया हमारा, ये साउंड आप सुन रहे हो।
ये इसी सेट की ये कंप्लीट हो गया। खटखट की भी जो आवाज़ आ रही थी वो भी बंद हो गई। ये सेट हमारा कंप्लीट है इस टाइम में। अभी अगर आपका ये आईसी का प्रॉब्लम है तो आप ये आईसी के नंबर बताता हूँ, 4558 ये इसकी नंबर है। मैंने इसी आईसी को चेंज किया है। इसी के अंदर साउंड की प्रॉब्लम बनी हुई थी, खटखट की आवाज़ आ रही थी। मेरा सेट कंप्लीट हो गया। इतने टाइम आप हमारे साथ बने रहने के लिए आपको धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर करें। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें।